जी वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम फरहीन अल्ताफ है और मेरा टाइपिंग का दूसरा टेस्ट है बेटा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। आप हमें ये बताएं कि माउस को किसने इन्वेंट किया। डॉक्टर सेंगलबाई। शाबाश, टाइप करना शुरू करें जी। शाबाश, वेरी गुड बेटा। 48 स्कोर है। हाँ वेरी गुड बेटा, शाबाश। इस हिसाब से बेटा आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश।